हेलो दोस्तों, ये है हीरो की एच एफ डीलक्स बाइक। और इस बाइक में समस्या ये है कि इसके हेड से ऑयल लीकेज हो रहा है और इसका साउंड ख़राब हो चुका है, जो कि आप आवाज़ सुन सकते हैं इस बाइक का। बाइक स्टार्ट हो चुकी है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इसका साउंड किस तरीके से आ रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे इसका पिस्टन नॉकिंग कर रहा है या पिस्टन आवाज़ कर रहा है, लेकिन इसमें ऐसी कोई समस्या नहीं है। ना ही इसका पिस्टन साउंड कर रहा है और ना ही इसका पिस्टन नॉकिंग कर रहा है। सिर्फ इसकी जो हेड की गैस की लगी हुई थी वो ख़राब हो गई है, यानी लीकेज कर गई है, जिसकी वजह से कंप्रेसर लीक हो रहा है और यहाँ से इस तरीके से आवाज़ आ रही है। इस समस्या को ठीक करने के लिए हमें इसके हेड के गैसकेट को चेंज करना पड़ेगा। जब हम इसके हेड के गैसकेट को चेंज करेंगे तो यहाँ से जो ऑयल लीकेज हो रहा है, ये ऑयल लीकेज भी ख़त्म हो जाएगा और गाड़ी में जो अनवांटेड साउंड्स आ रहे हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे। तो चलिए हम इसके हेड को खोलते हैं आपके सामने और गैसकेट को चेंज करके फिर दिखाते हैं कि इसका साउंड सही हुआ या नहीं। तो यहाँ पे मैंने हेड को निकाल दिया है और ब्लॉक पे और हेड पे जो कार्बन लगा हुआ था उसको मैंने ऑलरेडी साफ़ कर दिया है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे हेड को मैंने क्लीन कर दिया है। इस तरीके से आपको भी क्लीन करना है। और उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे न्यू हेड की पैकिंग मैं आपके सामने इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो इस तरीके से आपको हेड की पैकिंग को इंस्टॉल करना है। अगर आपकी बाइक में इस तरीके से ऑयल लीकेज या फिर इस तरीके से साउंड की समस्या है तो इस हेड की पैकिंग को आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है। और इस पैकिंग को इंस्टॉल करने के बाद हम सीधा इस पे हेड को लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये हेड मेरे हाथ में है। मैं इसे आपके सामने ही फिटिंग कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं हेड लगा रहा हूँ और आप देख पा रहे हैं ये हेड लग चुका है यहाँ पे। अब मैं इसकी टाइमिंग चेन को हेड के अंदर लूँगा। अब मैं इसकी टाइमिंग को मिलाऊंगा और टाइमिंग को मिलाने के बाद सारे नट बोल्ट को हेड के टाइट करूंगा। तो यहाँ पे सारी चीज़ें बैकग्राउंड में हो चुकी हैं। इस प्लेट को लगाने के बाद मैं बाइक को स्टार्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सारी चीज़ों को मैंने लगा दिया है। अब मैं बाइक को स्टार्ट करने जा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे हमारी बाइक स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पे आप साउंड सुन सकते हैं कि इसका साउंड अब कैसा आ रहा है। ना ही इसमें पिस्टन की आवाज़ आएगी और ना ही यहाँ से ऑयल लीकेज होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से